दोस्तों नमस्कार, मैं डॉक्टर वेद प्रकाश कौशिक और आप देख रहे हैं वेद प्रैग्मेटिस्ट। दोस्तों आज बात कर रहे हैं हिचकी की। एक हिचकी ऐसा रोग है, हिक्का हिक्का भी कहते हैं, इसको हिचकी भी कहते हैं, कफ भी कहते हैं। यह एक ऐसा रोग है जो डाइजेशन के डिस्टर्बेंस से ही होता है। जैसे किसी किसी को ज्यादा एसिडिटी हो गई, अम्ल पित्त हो गया तो हिचकी आने लग जाएगी। किसी किसी को अचानक मिर्च ज्यादा मात्रा में खा ली तो हिचकी आ जाएगी। किसी किसी को पानी अटक गया या कुछ ऐसे बात, ऐसा दिमाग में ध्यान डिस्टर्ब होने से खाना खाया और अटक गया तो हिचकी आने लग जाएगी। दोस्तों अगर किसी रोग विशेष से अगर हिचकी आ रही हो तो उसका इलाज किसी चिकित्सक कराएं, और वरना सामान्य रूप से अगर हिचकी आ रही है, लगातार हिचकी आ रही है, ठीक नहीं हो रही है, तो ये प्रयोग जो मैं आपको बता रहा हूँ ये करें तो इससे आराम मिल जाएगा। सबसे पहला 2 उपाय बता रहा हूँ। पहला उपाय है कि रोगी को सीधा लेटा दें। लेटाने के बाद प्याज के रस की 2 बूंद, प्याज के रस की बूंद निकालें, रस निकालें और उसकी 2 बूंद उसके नाक में डाल दें। तत्काल हिचकी आना बंद हो जाएगी। दूसरा उपाय है कि अगर इससे ठीक नहीं हो रही है या फिर ये उपलब्ध नहीं है तो सौंठ को थोड़ा सा घिस लें, पीस लें और उसको छान लें। इसके पानी में पीस करके उसके जो पानी निकले सौंठ का उसको छान लें और साफ पानी 2 बूंद वो भी नाक में डालें। नाक में, दोनों नाकों में डालें 2-2 बूंद, और तुरंत देखना हिचकी बंद हो जाएगी। ये घरेलू उपाय है, आप घर बैठे आराम से सीख सकते हैं, कर सकते हैं। और मेरे जो YouTube चैनल है वेद प्रैग्मेटिस्ट पर इस तरह के नुस्खे, इस तरह के उपाय आपको मिलते रहेंगे। आप देखते रहिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करते रहिए। धन्यवाद।